क्या आपको पता है कि पिग कभी आसमान को सिर ऊपर करके देख नहीं सकता? वो अगर देखे भी तो 45 डिग्री से कम ही दिखता है। फिजिकली फिट पर्सन वो उसका नोज और टंग को एल्बो को टच नहीं कर सकता। फैक्ट नंबर 3, कोई भी व्यक्ति स्नीज करते वक्त या छींकने वक्त बिना आंखों को क्लोज करे स्नीज नहीं कर सकता। क्या फैक्ट सबको पता था? कमेंट करिए और लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।